वैसे तो पक्षियों की प्रजातियां बहुत सारी होती हैं। हर पक्षी अपने आप में खास होता है, मगर एक ऐसा पक्षी भी है जो समय आने पर किसी की जान भी ले सकता है। इस पक्षी का नाम कैसोवेरी होता है। ये पक्षी ऑस्ट्रेलिया और पश्चिमी अफ्रीका के गिनी देश में पाए जाते हैं। इस पक्षी के शरीर के ऊपर नीले रंग के धब्बे होते हैं। मादा कैसोवेरी का औसत वजन 59 किलोग्राम और नर कैसोवेरी का वजन 34 किलोग्राम तक हो सकता है। यह पक्षी इतना खतरनाक है कि गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में सबसे खतरनाक पक्षी का खिताब इसके नाम दर्ज है।